दोस्तों ये आदमी खेत में सो रहा होता है, तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर इस आदमी के होश उड़ जाते हैं। दरअसल आदमी अपने खेत में तरबूज की रखवाली कर रहा होता है, तभी दो चोर आते हैं और इसके खेत पर तरबूज तोड़ने के लिए दो चोर आते हैं। तभी इस आदमी को पता चल जाता है और ये उठ जाता है और अपना चश्मा ढूंढने लगता है। चश्मा लगाकर देखता है तो दो लड़के वहाँ तरबूज तोड़ रहे होते हैं। ये चिल्लाता है कि कौन है, ये सुनते ही लड़के भागने लगते हैं। फिर जो हुआ उसे देखने से पहले आप छोटे कपड़े पहनने वाली लड़कियों को तो बहुत लाइक करते हो। देखते हैं आज इस अन्नदाता किसान को कितने लाइक मिलते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कमेंट में जय जवान जय किसान। किसानों की वजह से हम लोगों को खाना मिलता है। थोड़ी देर बाद इस किसान का बेटा आ जाता है, तभी यह किसान बोलता है कि यही चोर हैं जो हमारे खेतों से तरबूज तोड़ के ले जाता है। तभी इसका बेटा और किसान इस चोर का पीछा करने लगते हैं। चोर बहुत डर जाते हैं, तेजी से भागते हैं। किसान और उसका बेटा पीछा करते हैं इन चोरों का।